Oh, no, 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 no. Hey, you! Oh, no, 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 no. हेलो फ्रेंड, माय यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जो ट्रैक्टर की वीडियो आपको लेट मिल रही थी क्योंकि ये जो मैंने आईसर कंप्लीट किया था और इसको बनाने में थोड़ा समय लगा था, और इस महिंद्रा ट्रैक्टर में जो रोटावेटर लगा हुआ है ये भी बनाया था, तो आपको जानकारी है कि थोड़ा लेट मामला बनता है वीडियो बनाने में, और वीडियो बनाने के लिए थोड़ा समय लगता है। वीडियो आती रहेंगी और चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करें। और जिन भाई ने जो कमेंट किया है कि आइशर और महिंद्रा का टोचन कर करके वीडियो बनाए, तो अगली आने वाली वीडियो में महिंद्रा और आइशर का टोचन करके ही जल्द से जल्द दिखाएंगे आपको। जय हिंद, जय भारत।